दोस्तों आज हमारे पास ये सैमसंग का गुरु 1200 मोबाइल है, जिसमें कि साउंड का प्रॉब्लम था, कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। इसको हमने रीसेट करके भी चेक कर लिया, फिर भी कोई भी साउंड नहीं आ रहा था। तो इसको जो है सो ये चार्जिंग जैक जो है इसको रिप्लेस करके देखेंगे, या फिर इसको हटा करके पूरा क्लीन करके उसके बाद फिर से लगाएंगे इसी को, तो ये प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।